हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम देखेंगे कि पीछे का टायर जब आपका टकला हो जाता है तो आपको न्यू टायर की ज़रूरत पड़ती है बिठाने के लिए। तो कैसे टायर खोलें पीछे का। पहले हम स्टार्ट करते हैं विद दिस नट, ब्रेक का नट, जिससे हम ब्रेक लूज़ करेंगे पूरा। ब्रेक खोलने के लिए दोस्तों हम पीछे 8 का पाना लगाएंगे, जो छोटा नट होता है 8 का पीछे इधर, और जो ब्रेक का डी पाना होता है वो हम यहाँ पे लगाएंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हम ये नट निकाल चुके हैं ब्रेक का। ब्रेक बहुत लूज हो चुका है, स्क्रू अब हम निकालेंगे। तो उसके लिए हमें लगेगा 24 का टॉमी, जिसकी हेल्प से हम ये बड़े नट को लूज करेंगे, निकालेंगे। ठीक दोस्तों, आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने ये पाना लगा दिया है, टॉमी पाना, और एक पाना हम यहाँ पे भी लगाएंगे बड़ा वाला, जिससे हमें हेल्प मिले, टायर घूमे नहीं और हम आसानी से नट को लूज कर पाएँ। अब हम टायर बाहर निकालेंगे, इधर से थोड़ा पुश मार के टायर हमारा बाहर आ जाएगा। अब हम टायर खोलेंगे 2 बड़े स्क्रू ड्राइवर की मदद से, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अटका दिया है। दोस्तों हम ट्यूब निकाल चुके हैं टायर के अंदर से। अब टायर निकालेंगे